इधर से पानी भी गिर रहा है। ये देखो यहाँ पूरा टपक रहा है यार, पता नहीं क्या सीन हो रहा है। ये पानी आ कहाँ से रहा समझ में नहीं आ रहा। अरे भाई इधर तो बुरा हाल है। बाकी तो हमारी धन्नौरानी निकल जाएगी यहाँ से मजे मजे में, पर निकालेंगे प्यार से बिल्कुल होले होले। थोड़ा ऐसा धूप सा यहाँ खोखला हो गया है। और भाई ये बिल्कुल फिक्स है यार, आराम आराम से। अरे नहीं भाई ये गिर गया इधर का। यो गिर गया, यो थारा भाई जो के अंदर। बिल्कुल बेकार है यहाँ पे, कभी भी गिर सकता है, ऐसा हो रखा है। और ये हमारा ऑफिस तेल डालता है अब यहाँ पे।